जय जगन्नाथ वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग। तो ये देखो बेबी प्रत्युषा बसी बहुत चिड़चिड़ हो कहीं तार देह भल ना तार जड़ थंडा काश होती काश होती तुलसी पत्र रस मैंने बनाऊँगी तुलसी पत्र जूस। तो ये महू पकेवा पकईकि दबा तो यहाँ बहुत ही लाभप्रद। आपण घर जदि कई बेबी मैंने भी काशुवे तो आपण मैंने देपारे बहुत ही भल यहाँ मानने काश बहुत बढ़िया काम दिए। तो ये मुझे दूसरी देखो से मना कर पीबनी तथापि दबा पड़ो बुझे सुझे मुझे दे सारापर एवं जीव से बाहर खेल बुल कर तो बाहर जा खेले भी माइंडटा टे फ्री हो जेहेतु तो देह भल ना तो माइंडटा भी एक्टिव रहा भी दरकार निहाती भाव में। तो सी ये खेलुची खेल बुल करके जीव आपण मैंने आज वीडियो केमती लगे निश्चित भाव में कमेंट जानवे जब भल लगे तो लाइक निश्चय करें वीडियो पर आप करूँ निश्चित आसबि जाए।